لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين تین آیات سورہ بقرہ کی آخری آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں تفسیر ملاحظہ کیجئے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ ہی کے لیے ہے وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین میں ہے اللہ ہی کے لیے ہے للہ خبر مقدم ہے خبر بعد میں ہوتی ہے مبتدا پہلے ہوتا ہے لیکن جب جس کا مقام پیچھے ہو اس کو اگر آگے کر دیا جائے عربی میں تو حصر کا فائدہ دیتا ہے اللہ ہی کے لیے یعنی زمین اور آسمان کی ملکیت میں اللہ کے سوا کسی دوسرے کی شراکت نہیں اللہ ہی اکیلا مالک ہے کوئی پیر کوئی فقیر کوئی ولی کوئی نبی ایک ذرے میں بھی اللہ کا شریک نہیں للہ اللہ ہی کے لیے ہے وہ جو کچھ کے آسمانوں میں ہے زمین میں زمین آسمان سمیت پوری کائنات آسمان میں بسنے والی مخلوقات فرشتے اور بنی آدم کی جنتیوں کی روحیں اور زمین میں بسنے والے انسان جنات اور حیوانات اور اسی طریقہ سے اشجار اور انہار اور احجار درخت پتھر نہریں سمندر اور چھوٹی بڑی جتنی مخلوقات ہیں سب کا مالک اور سب کا مدبر اللہ سبحانہ وتعالی ملکیت اور تدبیر کے اعتبار سے اللہ ایک اکیلا ہے یہ اس کی ربوبیت ہے پوری کائنات کا خالق مالک مدبر اللہ سبحانہ وتعالی وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهِ اس پہ ذرا غور کیجئے گا اور تمہارے دل میں جو کچھ ہے اس کو تم ظاہر کرو یا کہ چھپاؤ دل میں اللہ تمہارا اس پر حساب لے گا یہ جب آیت اتری تو صحابہ کرام پر بہت شاق گزری بہت بھاری اور بہت گراں گزری اور آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اللہ کے رسول اللہ نے جس چیز کا حکم دیا ہے جو ہماری بس میں ہے ہماری استطاعت میں ہے نماز ہے روزہ ہے صدقات ہیں ایون جہاد ہے وہ سب ہم کرتے ہیں وہ ہماری کیپیسٹی میں ہے لیکن یہ جو آیت اتری ہے نا یہ شاید ہمارے بس میں نہیں کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ دل کے اندر جو چھپی ہوئی بات ہے ہم اس پر بھی تو بڑا محاسبہ کریں تو کیا اللہ رب العالمین جو وسوسے ہمارے دلوں میں پیدا ہوتے رہتے ہیں کئی طرح کے جو خیالات آتے رہتے ہیں اچھے برے سب پر اللہ مواخذہ کرے گا تو ہم ہلاک ہو جائے گی یہ صحابہ کرام کا تقویٰ اور تورع اور ان کی پرہیزگاری دیکھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا یہ کہنا چاہتے ہو یہودیوں کے طریقے سے کہ سمعنا وعصینا سنا اور ہم نے نافرمانی کر دی یہ کہنا چاہتے ہو ارے یہ کہو سمعنا وعطعنا ہم نے سنا اور اطاعت گزاری میں کر دی اطاعت میں لگ گئے یہ کہو نا کہ ہم نے سنا اور اطاعت میں لگ گئے غفرانک اے رب ہم کو بخش دے وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور تیری طرف ہم کو پلٹنا تمام لوگوں کی زبان پر یہ کلمہ الحمدللہ جاری ہو گیا اور اللہ نے اسی کلمے کو قرآن مجید کا جز بنا دیا اور تخفیف نازل کر دی کہ اب تمہارے دل کی وہ بات جو کھٹکے کی کیفیت میں ہوتی ہے جو وسوسے کی شکل میں ہوتی ہے جو دل میں آتی ہے اور تمہارے دماغ سے جھٹک کر کے تم اس کو نکال دیتے ہو
वो बात तुम्हारे दिल में जगह नहीं पाती है, तुम उसको अपने दिल में ठहराते नहीं हो, ख्याल आया और झटक दिया तुमने, इस पर तुम्हारा मुआखजा नहीं करेगी। तो बाज़ अहले इल्म ने कहा कि यह आयत मनसूख है बाद वाली आयत से, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा से, कि इंसान को हम उतना ही पाबंद करते हैं जितना उसकी ताकत है। और जाहिर है कि वसवसा दिल में पैदा होना, ख्यालात दिल में पैदा होना, ये इंसान के बस में नहीं है, तो इस पर मुआखज़ा हम नहीं करेंगे। गोया इस टुकड़े से ये टुकड़ा मनसूख है। अब कुछ लोगों ने कहा मनसूख मानने की ज़रूरत नहीं है, तीन सूरत है। अल्लाह ने कहा इन तुब्दू माफ़ी अनफुसिकुम, जो तुम्हारे दिल में है तुमने उसको जाहिर कर दिया, जो गलत बात तुम्हारे दिमाग में आई इस्लाम के खिलाफ, मिसाल के तौर पर कुरान सुन्नत के खिलाफ, तुमने उसको बोल दिया, या कोई गलत काम कर दिया जिसको तुमने किया दुनिया ने देखा, तो इस पर तुम्हारा मुआखज़ा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। इसी तरीक़े से अगर कोई बुरी बात तुम्हारे दिल में पैदा हुई, कोई बुरा ख्याल तुम्हारे दिल में पैदा हुआ, कोई बुरा अकीदा तुम्हारे दिल में पैदा हुआ, और तुमने उसको अपने दिल में जगह दी, ठोस तरीक़े से उसको दिल में बैठा लिया, अगरचे उसका इजहार लोगों से नहीं किया, लेकिन वो बदअकीदगी, वो गलत नज़रिया तुम्हारे दिल में पुख्ता रहा, तो हम इसके ऊपर तुम्हारा मुआवजा करेंगे। अगर कोई दिल में पक्का इरादा करे कि वो आज गुनाह करेगा, बदकारी करेगा, नऊज़ु बिल्लाह, किसी से न कहे, और असबाब बदकारी के असबाब भी तलाशे कि कैसे हम अपनी मंजिल तक, अपनी मुराद तक पहुँच सकते हैं, ये अलग बात है कि वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सका, लेकिन वो बात जो उसके दिल में पैदा हुई थी, जो इरादा पैदा हुआ था, उस पर वो मजबूत रहा, किसी से कहा नहीं, इस इरादे पर उसका मुआखज़ा होगा। हदीस आता है कि इंसान अगर गुनाह करने का पक्का इरादा कर ले और किसी वजह से ना कर सके, अगर वो कादिर हो पाता तो कर लेता, तो उस पर एक गुनाह लिखा जाएगा, उसका मुआखज़ा होगा। सिर्फ वो बात निकल जाएगी जो तुम्हारे इख्तियार में नहीं है, और वो है वसवसा। दिल में वसवसा बहुत सारा पैदा होता है, लेकिन वसवसा पैदा हुआ और ख़त्म हो गया, इसके ऊपर तुम्हारा मुआखज़ा नहीं होगा। तो ये कह लो कि तीन सूरत हुई, एक जाहिर की सूरत हुई, और जो दिल में छुपी हुई है उसकी दो सूरत, एक सूरत वही कि गलत बात को दिल में पक्का कर लिया, और एक है कि साहब एक वसवसा आया और तुमने उसको निकाल दिया। तो जो पक्की बात है दिल में, जो जगह पकड़े हुई है, जगह पकड़ के बैठ चुकी है दिल में, पुख्ता है, उस पर तुम्हारा मुआवजा करेंगे, जो वसवसा आया उसको माफ़ कर देंगे। तो इसलिए मनसूख मानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस्तिस्ना कर दो, इस सूरत को अलग निकाल लो। चुनांचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही हदीस है कि इन अल्लाह तजावज़ अन उम्मती मा हद्दसत बिही अनफुसुहा मा लम ततकल्लम व तअमल बिह, कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी उम्मत के दिल के वसवसे को मुआफ़ कर दिया। जब तक कि आदमी बुराई कर ना ले, जब तक कि कोई बात जो वसवसा की है उसको कर ना ले या उसको बोल ना दे, सिर्फ वसवसा दिल में पैदा हो गया और ख़त्म हो गया, तो उस पर मुआखज़ा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। कहा कि जो कुछ तुम जाहिर करते हो अपने दिल में या जो कुछ तुम छुपाते हो, यु हासिबकुम बिहिल्ला, अल्लाह तुम्हारा उस पर हिसाब लेगा, उसका हिसाब अल्लाह तुमसे लेगा। अच्छा, हिसाब लेने से ये लाजिम नहीं आता कि सज़ा देगा, अजाब देगा। अगर हमने पूछा अपने मुलाजिम से, मिसाल के तौर पर तुमको ये काम दिया था करने के लिए, क्या किया तुमने, कहाँ रहे इतनी देर तक, क्या करके आए, क्या नहीं करके आए, वो जवाब दे रहा है, हम सुन रहे हैं, हम सवाल कर रहे हैं, वो जवाब दे रहा है, इससे ये कहाँ लाजिम आता है कि हम उसको दो चार तमाचा लगाएंगे। नहीं, पूछने की हद तक तो हम पूछ ही सकते हैं, उससे बहस कर ही सकते हैं, मुनाक्षा कर ही सकते हैं, तो अल्लाह पूछेगा कि तुमने ये चीज़ जाहिर की थी, अच्छा दिल में ये चीज़ तुमने छुपाई थी कि नहीं छुपाई थी, तुम्हारे दिल में बुराई का इरादा था कि नहीं था, बोलो तुमने किया था कि नहीं किया था। तो अब ये डांट डपट तो हो रही है, सवाल जवाब तो हो रहा है, पुछवल तो हो रहा है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सजा ही दे उस पर। आगे अल्लाह कह रहा है फयग़फिर लिमन यशा, जिसको चाहेगा बख्श देगा, अब देखो, और जिसको चाहेगा अजाब देगा, सजा देगा, गौर कीजिएगा। तो पूछना और मुहासबा लेना और हिसाब किताब करना, इससे ये लाजिम नहीं आता कि सजा ही देगा वो, तो फिर क्या परेशानी। और मैंने कहा ना कि बात वही है जो दिल में पुख्ता हो, जगह पकड़ ले। मिसाल के तौर पर एक और अकीदे की बात बताते हैं। एक शख्स के दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी है ना, अर्श पर बुलंद है, जैसा कि
इस्तवा उसकी शान को जेब देता है। कैफियत हमको नहीं मालूम और कैफियत का सवाल भी नहीं करना चाहिए। अल्लाह ने अपनी सिफात की कैफियत किसी को नहीं बताई, ये वो इल्म है जो सिर्फ अल्लाह जानता है। अब किसी के दिल में ख्याल आया कि अल्लाह ताला कैसे बैठता होगा अर्श पर, कैसे बुलंद होगा, अब वो उछल करके अपने शरीर पर बैठ जाए, अपने पलंग पर बैठ जाए और चंद लोगों को बुला के कहे देखो जी सुनो सुनो अल्लाह ताला ऐसे बैठता है। अब वो बैठ करके दिखा दें, कहा कि अल्लाह ताला अर्श पर ऐसे बैठा हुआ है। ला हौला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाह। ये भारी जुर्म उसने किया कि मिसाल अल्लाह की दे दी, तशबीह दे दी, इस पर पकड़ होगी उसकी। एक आदमी के दिल में ख्याल आया अल्लाह ताला अर्श पर बैठता होगा वैसे ही था जैसे हम कुर्सी पर बैठे, ख्याल आया निकाल दिया जाना उसे। लेकिन दिल में ख्याल आया कि अल्लाह अर्श पर ऐसे बैठता होगा जैसे कि बादशाह अपने सिंहासन पर बैठता है, लेकिन इस बात को किसी से जिक्र नहीं किया उसने। लेकिन ये बात उसके दिल में गड़ गई और बैठी रही और हमेशा बैठी रही, इस पर उसकी पकड़ होगी। अब अल्लाह ताला की हिकमत चाहे तो उसको माफ़ कर दे उस बात पर जो दिल पे उसने छुपाया है, और चाहे तो उसको सजा दे। फ़यग़फ़िरु लिमन यशा, जिसको चाहता है बख्शता है। कल भी कल के दर्स में भी ये बात कही थी कि अल्लाह की मशीयत उसकी हिकमत के साथ है, अल्लाह की मशीयत उसकी हिकमत के साथ है। अल्लाह ताला की हिकमत जिसके लिए माफ़ी चाहेगी अल्लाह उसको माफ़ कर देगा, और उसकी हिकमत का तकाजा जिसको पकड़ने का होगा उसको पकड़ लेगा, अजाब देगा। ठीक है, अजाब की दो सूरत होती है, गौर से सुनिएगा। एक अजाब की शक्ल तो ये होती है कि किसी को बुलाया और आपने चार तमाचा लगाया, चार डंडा मारा, ये हुआ अजाब। एक अजाब ये होता है कि कोई आदमी किसी को गाली बोल रहा है मगर आपको सुन के तकलीफ़ हो रही है, आपका दिल तड़प रहा है, बेचैन आप हो रहा, तकलीफ आपको यहाँ भी हो रही है लेकिन मार नहीं पड़ रही है आपको, है कि नहीं। जैसे कि हदीस में आया है कि असफ़र रुकते तातु मिनल अजाब, सफ़र अजाब का एक टुकड़ा। यहाँ से आपको बेंगलौर जाना है, चाहे ट्रेन से जाइए चाहे हवाई जहाज से जाइए, बहरहाल सफ़र तो सफ़र ही होता है। उलझन महसूस होगी आपको, परेशानी महसूस होगी, तकलीफ महसूस होगी, उसको अजाब कहा गया। मार नहीं पड़ रही, एसी में चल रहे, हवाई जहाज में चल रहे, लेकिन आपको तकलीफ हो रही। मुर्दे को कब्र में तकलीफ होती है, अजाब दिया जाता है उसके घर के घर वालों के रोने और चिल्लाने के सबब। कुरान कहता है वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्र उख़्रा, किसी को किसी का के जुर्म की सज़ा नहीं दी जाएगी, अल्लाह के यहाँ किसी का बोझ किसी के सर नहीं डाला जाएगा। और ख़ास के जब उसने लोगों को अपने घर वालों को मना कर दिया था कि देखो बीन करके रोना, चिल्ला के रोना, सीना को बी करना, गाल पर तमाचा मारना, बाल खींचना, नोचना मौत पर हराम है, नौहा खानी हराम है, फिर भी उसको तकलीफ हो रही है, यार उसको एहसास दिलाया जा रहा है कि तुम्हारे बाल बच्चे रो रहे हैं। अजाब में इजाफा नहीं हो रहा है लेकिन इस कैफियत को जान करके उस मुर्दे को कब्र में तकलीफ पहुँच रही। कोई बदबू यहाँ पर फैला दे आपको चोट से नहीं लगेगी लेकिन आपको तकलीफ होगी। तो अजाब दो होता है, एक अजाब इकाब होता है, सजा होती है, पिटाई होती है, और एक तकलीफ होती है। यहाँ पर कौन सा है? अल्लाह ताला चाहेगा तो बख्श देगा और चाहेगा तो अजाब देगा। यहाँ पर कौन अजाब है? इकाब, सजा देना, पिटाई करेगा, जहन्नम में डालेगा। अल्लाह चाहे तो ऐसे लोगों को जो गलत इरादा रखते हैं, गलत काम करते हैं, उसको जाहिर करते हैं या गलत इरादे को अपने दिल में पैवस्त किए हुए हैं, अल्लाह चाहे तो उनको माफ़ कर दे और चाहे तो उनको सजा दे। यहाँ पर अजाब बेमाना इकाब के, सजा के। लेकिन ये हुक्म किसके लिए होगा? जो शिर्क के अलावा कोई चीज़ छुपा के रखेगा, क्योंकि अगर शिर्क के ऊपर उसका दिल मुतमईन है तब तो जाएगा जहन्नम में, उसका तो ठिकाना जहन्नम है। अभी कारी साहब की तरफ में सुना, दो जगह सूरह निसा में अल्लाह ने कहा है कि जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक करेगा अल्लाह ताला इस बात को नहीं बख्शेगा कि उसके साथ किसी को शरीक किया जाए, बाकी जिस गुनाह को चाहे बख्श दे, बाकी जिस गुनाह को चाहे बख्श दे। तो ये कहना कि ऐसे लोगों को चाहेंगे तो अजाब देंगे और चाहेंगे तो बख्श देंगे, ये शिर्क के अलावा चीज़ है जो आपके दिल में है, जिसको जाहिर करते हैं आप या जिसको दिल में पैवस्त करके रखे हुए हैं। लेकिन वसवसा और ख़वातिन दिल में पैदा हुए, सिर्फ खटका दिल में आया और दिल से निकाल दिया आपने उस ख्याल को, झटक दिया, अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर कोई मुआखज़ा नहीं। मेरा ख्याल है कि तफसीर समझ में आ गई होगी आप लोगों को।
बहुत अच्छा लगता समझाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये फयगफिरो का माना देखिएगा, एक और नुक्ते की बात आ गई। फयगफिरो का माना लुकते अल्लाह मगफिरत करेगा। मगफिरत का माना हम लोग उर्दू में करते हैं कि अल्लाह बख्श देगा। बख्श देने का क्या मतलब है? रुसवा करके माफ़ कर देना या रुसवाई से बचाते हुए माफ़ कर देना? तो बहुत अरबी में बहुत इसके अंदर माने में गहराई है। ये जो यगफिरो है इसी से आता है मिगफर है। टोपी लोहे की टोपी को कहते हैं, लोहे की टोपी को कहते हैं जो सर को छुपाती भी है और तीर तलवार के वार से सर को बचाती भी है। तो अल्लाह ताला गुनहगारों को कयामत के दिन लोगों से बचाएगा, यानी उसके ऐब को लोगों के सामने आशकारा नहीं करेगा कि देखो ये बदकार जिनाकार है, और अब उसके बाद कहेगा कि मगर मैं इसको माफ करता हूं। जब रुसवाई करवा चुका उसके बाद माफ कर रहा है? नहीं, वो ये बात जाहिरी किसी को नहीं होने देगा। रब ताला मुतवज्जा होगा रब बंदे की तरफ, किस तरीके से वो जाने, कहेगा फलनवा तुमने फला दिन एक काम किया था ना, हाँ यार, हाँ यार, समझेगा कि हम हिलाक हो गए, लेकिन कहेगा जा मैंने तेरे गुनाह पर दुनिया में भी पर्दा दिया था, आज भी पर्दा देता हूँ, किसी पर तुम्हारा ऐप आशकारा नहीं करूँगा, जा मैंने तुमको माफ कर दी। ये है मगफिरत का माना कि अल्लाह वो है जो ऐबों पर पर्दा दे और उसके बाद उसकी बख्शिश कर दे। हम लोग किसी को रुसवा कर देते हैं उसके बाद माफ कर देते हैं। मगफिरत का ये मतलब है कि अल्लाह पहले छुपाएगा हमारे ऐब को, फिर उसके बाद माफ कर देगा, तजावुज कर देगा। वल्लाहु अला कुल्ल शैइन कदीर, और अल्लाह हर चीज पर कादिर, हर चीज पर कादिर है। कुछ ऐसे लोगों को सुना जो बहुत लर्नेड क्वालिफाइड लोग कहलाते हैं लेकिन अकीले का इल्म नहीं उनको, तो वो कहते हैं कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर नहीं है। कुरान कहता है अल्लाह हर चीज़ पर कादिर, अब वो कहता है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर नहीं है। पूछिएगा कि क्या मतलब? कहेगा क्या अल्लाह ताला कादिर है कि अपने को बीमार कर ले, जुकाम और सर में दर्द पैदा कर ले अपने? क्या अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है? नऊज़ु बिल्लाह। वो कहता है कि क्या अल्लाह इस बात पर कादिर है कि वो बदकारी करे? क्या अल्लाह इस बात पर कादिर है कि वो चोरी करे? कहेगा बेवकूफ़ हो तुम। अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है का मतलब कि वो चीज़ जो मुमकिनुल वकू हो, जो मुमकिन हो, जो हो सकती हो, जो चीज़ अल्लाह के शायान शान है ही नहीं, इसका सवाल करना ये अल्लाह के साथ मजाक करना है। कोई पूछेगा कि क्या अल्लाह अपने जैसा दूसरा पैदा कर सकता है? अरे बेवकूफ़, जब अल्लाह अपने जैसा दूसरा पैदा करेगा तो वो अल्लाह कैसे रहेगा? वो तो मखलूक हो जाएगा। वो जो पैदा करेगा, जो लास्ट कुव्वत होगी वही ना अल्लाह होगी, बाकी जिसको पैदा करेगा सब तो मखलूक होगा। तो अल्लाह अपने जैसा किसी को पैदा नहीं कर सकता, अल्लाह अपने को बीमार नहीं कर सकता, अल्लाह चोरी नहीं कर सकता, अल्लाह ये नहीं कर सकता, अल्लाह वो नहीं कर सकता। अरे कुरान कहता है अल्लाह हर चीज़ करता है, हर चीज़ पर कादिर है, तुम ऐसी बातें कर रहे हो, पागलों की तरह बातें करते हो। चोरी करना और बदकारी करना अल्लाह को देख देता है। मशीयत का ताल्लुक अल्लाह हर चीज़ पे कादिर है। कादिर का कुदरत का मतलब वही होता है कि जो मुमकिन हो, जो इम्पॉसिबल है, मुहाल है, जो हो ही नहीं सकती, उसमें कुदरत की कोई बात नहीं आती। यह असल में उनके अकीदे की कमजोरी, उनको पता नहीं है। और लोगों के सामने बकराती दिखाएंगे कि अल्लाह ताला कहता है हर चीज़ पर कादिर, नहीं नहीं अल्लाह हर चीज़ पर कहाँ कादिर है। अरे अंतुम आलम अमिल्लाह, अरे इसका मतलब क्या है? सलफ ने क्या माना लिया है वो समझेगा, या तुम्हारी पागलों की जैसी अकल करी कि अल्लाह ये कर सकता है क्या, ये वो कर सकता है क्या, ये कर, ये नहीं कर सकता, तो कहाँ अल्लाह हर चीज़ पर कादिर हुआ? अल्लाह को रुसवा कर रहे हो लोगों के सामने। बात समझ में आई ना? बहुत नुक्ते की बात है। वल्लाहु अला कुल्ल शैइन कदीर, जो चीज़ भी मुमकिन है अल्लाह उसको कादिर। आगे देखिए दो आयतें हैं, आमन रसूल बिमा उन्ज़िल इलैहि मिन रब्बिही से लेकर आखिर तक की जो आयत है, फनसुन्ना अलल क़ौमिल काफिरीन। इन दो आयतों के ताल्लुक से बड़ी फजीलत है। सहीहैन की रवायत है कि जो कोई किसी रात में इन दो आयतों को पढ़ लेगा, मन क़रअल आयतैन मिन आखिर सूरतिल बक़रा कफ़ताहु फ़ी लैलतिन कफ़ताहु, जो कोई रात में मगरिब से लेकर के किसी वक्त तक भी, मगरिब से रात शुरू होती है और कब तक रहती है? फजर की अजान तक। इस बीच में जिसने भी इस आयत को, दोनों आयत को पढ़ लिया,
ये दोनों आयतें उसको रात भर काफ़ी होगी, यानी हर तरह के शर से, हर तरह के सू से, हर तरह की तकलीफ से, हर तरह के शैतानी शर से इंशाल्लाह बचाव का जरिया बनेगी। अब कुछ लोगों ने कहा कि क़यामुल्लैल से काफ़ी होगी, अगर ये दुआ पढ़ ली आपने तो क़यामुल्लैल जो आप तहज्जुद पढ़ते उससे काफ़ी होगी, क्योंकि इसे बंदा मुकम्मल अल्लाह ताला के सुपुर्द अपने आप को किए हुआ है, उसके अहकाम को तस्लीम कर रहा है, सरेंडर हो रहा है उसके सामने, उससे आजी और गिरियेदारी की दुआएं कर रहा है इन दोनों आयतों के अंदर। बहरहाल ये बड़ी फजीलत है। और इसी तरीक़े से हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, करीम साहब ने यह फरमाया कि इन दो आयतों को पढ़ो, इन दो आयतों को पढ़ो, क्योंकि मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अर्श के नीचे अपने ख़जाने से इसको दिया है, मुझसे पहले किसी नबी को ये दो आयतें नहीं मिली, इसको पढ़ो। तो अर्श के नीचे उस ख़जाने से अल्लाह ने अपने नबी को दी है जो अर्श के नीचे है। और ये भी हदीस है कि अगर कोई शख्स घर में इन दो आयतों को पढ़ता है, इंशाअल्लाह तीन रात अगर पढ़ेंगे तो शैतान घर से निकल जाता है, बआवाज़े बुलंद। तो बड़ी फजीलत ही दो आयतों की। चलिए अब तफसीर पढ़िए। कहते हैं आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मोमिनून, रसूल ईमान लाए उस चीज़ पर जो उनकी तरफ उनके रब की तरफ से नाजिल किया गया। क्या नाजिल किया गया रब की तरफ से रसूल पर? क्या नाजिल किया गया? कुरान मजीद, वही कुरान की शक्ल में, और एक वही उतरी हदीस की शक्ल। माशाल्लाह, जो चीज़ अल्लाह ताला ने अपने नबी पर उतारी वो कुरान और हदीस दोनों है। सिर्फ कुरान नहीं, हदीस भी अल्लाह ही ने उतारी, बस वो अल्फाज नबी के या सहाबा के, थीम और माना और मतलब जो है वो अल्लाह का है। कुरान मजीद में लफ्ज़ और माना दोनों अल्लाह का है, वहाँ लफ्ज़ अल्लाह का नहीं, लेकिन दोनों वही है। तो रसूल ईमान लाए कुरान पर और हदीस पर, वल मोमिनून, और मोमिन भी ईमान लाए। तो कितनी चीज़ों पर मोमिन ईमान लाया? तीन चीज़ पर। एक मुरसिल भेजने वाले पर जिसने रसूल को भेजा, एक रसूल पर, और एक मुरसल बेही जिस चीज़ को भेजा। हम अल्लाह पर ईमान रखते हैं, हम रसूल पर ईमान रखते हैं, और उस वही पर कुरान और हदीस पर ईमान रखते हैं जो अल्लाह ने उतारी है। आमन रसूलो बेमा उन्ज़िला मिन रब्बिही वल मोमिनून, वल मोमिनून, मोमिनीन भी ईमान रखते हैं। जिसने रसूल को भेजा, रसूल पर, और रसूल के ऊपर जो शरीयत उतारी उस पर हमारा ईमान। कुल्लू आमन बिल्लाही व मलाइकते, हर एक रसूल और तमाम मोमिनी ईमान लाए अल्लाह पर, फरिश्तों पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर। चार अरकान ईमान का जिक्र है। अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है कि चार बातों पर ईमान लाइए। अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब है चार बातों पर। अल्लाह मौजूद है। कुछ लोग जो दहड़िए हैं नहीं मानते अल्लाह को, कहते हैं अल्लाह कहीं नहीं, दुनिया खुद से वजूद में आ गई, औरतों का रिहम बच्चा निकालता है और ज़मीन का ज़मीन बच्चों को निगलती है या आदमियों को निगलती है, यानी एक तरफ पैदा हो रहा है, दूसरी तरफ आदमी मर के पेट कब्र में जा रहा है, मिट्टी के पेट में, औरत के गर्भ से निकलता है आदमी और मिट्टी के गर्भ में हमल में जाता है। ये निज़ाम चल रहा है, कोई खालिक नहीं है, अल्लाह कहीं मौजूद नहीं। अरे बगैर अल्लाह के मौजूद हुए, बगैर कायनात चलाए हुए कायनात चल रही है। ये मकान बगैर मेमार के बन नहीं सकता, इतनी बड़ी कायनात, आसमान, ज़मीन, चाँद, सितारे, सूरज, पहाड़, दरिया, सब बगैर बनाने वाले के बन गया। रवायत लोगों ने की है, बयान किया, हिकायत किया है कि कुछ लोग आए मुल्हिदीन में से इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास, कहा कि किस इस बात की क्या दलील है कि कायनात का पैदा करने वाला अल्लाह है? तो सर झुका करके कुछ देर सोचने लगे, चुप रहे। जो लोग आए थे मुतजरीन, उन्होंने समझा कि इमाम साहब अल्लाह जवाब हो गए, इनके पास कोई जवाब नहीं। तो उन्होंने कहा कि आप कुछ बोल नहीं रहे। कहा कि मैं ये सोच रहा हूँ कि एक कश्ती है, मेरे दिमाग में चल रही है एक बात कि एक कश्ती, एक जहाज़ है, मैं देख रहा हूँ कि वो जहाज़ खुद से चल रहा है बगैर मल्लाह के, बगैर जहाज़रा के, उस पर बड़ा सारा सामान लदा हुआ है।
और वो अपने बंदरगाह पर आकर लंगर अंदाज हुआ है वो जहाज, और खुद से जितना सामान उसमें था वो सब खाली हो गया, अनलोड हो गया, और फिर कुछ सामान उसके अंदर लोड हो गया अपने आप ऑटोमेटिकली बगैर किसी मजदूर के, और फिर वो जहाज चल पड़ा है अपनी मंजिल की तरफ। कहा क्या पागलों जैसी बात सोच रहे हैं आप? कहा अल्लाह अकबर, अगर एक कश्ती एक जहाज बगैर जहाजरा के बगैर मल्लाह के चल नहीं सकता, उस पर सामान लादने और उतारने के लिए मजदूर की जरूरत है, तो तुम बताओ इतनी बड़ी कायनात बगैर चलाने वाले के कैसे चले? सारे मुल्हदीन लाजवाब हो गए। जब दर्द होता है मुल्हदीन को, किसी कुव्वत को बुलाते हैं, हम बुलाते हैं या अल्लाह, फितरत की आवाज़ है, तकलीफ होती है तो, और दुआओं का सुनता है, दुआओं को अल्लाह सुनता है। अब कुरान और हदीस में तो खैर दलील है, तो अक्ल और फितरत सब चीज़ें के बगैर कायनात बनाने वाले के और बगैर चलाने वाले के कायनात नहीं चलती। तो पहले तो अल्लाह के वजूद पर ईमान हमारा होना चाहिए, अल्लाह पर ईमान है कि अल्लाह मौजूद है और अल्लाह एक है, अपने रब होने के अतबार से कायनात उसी ने अकेले बनाई है, अल्लाह अपनी इबादत के अतबार से अकेला है, इबादत उसी का हक है, और अल्लाह के जो नाम और सिफात है उसमें भी वो यगाना वो यकता है, उसके जैसे नाम किसी के लिए, अल्लाह ताला की सिफत किसी बंदे की सिफत के मुशाबे नहीं, कोई बंदा अल्लाह के मुशाबे नहीं, अल्लाह हर ऐब व नक्स से पाक है। ये चार बातें जब होंगी तब अल्लाह के ऊपर आपका ईमान होगा। तो फरिश्ते नबी और मोमिनीन सब अल्लाह पर ईमान लाए, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाए, फरिश्ते वो जो नूरानी मखलूक हैं जिनको अल्लाह ने नूर से पैदा किया, जो सब हूँ लैल व नहार ला यफ्तरून, जो रात दिन अल्लाह ताला की तस्बीह करते हैं कभी थकते नहीं, ला यस्बिकूनहु बिलकौल व हुम बिअम्रिही यअमलून, जो अल्लाह के सामने आगे आगे बढ़ के बोलते नहीं, सिर्फ हुक्म का इंतजार करते हैं कि कैसे अल्लाह हुक्म दे और ओबीडेंसी में लग जाए, इताअत और फरमा बरदारी में लग जाए, जो नूर की मखलूक है, अल्लाह ने मुख्तलिफ कामों पर उनको लगा रखा है, मुख्तलिफ ड्यूटियों पर लगा रखा है, जिब्रील मिकाईल इसराफील तीन के नाम हम जानते हैं और किसी का नाम नहीं जानते। एक मालिक है जिसको खाजुलनार जहन्नम का दारोगा कहा गया है, और एक मलकुल मौत है जिसका झूठा नाम लोगों ने रख दिया इसराइल। अब किसी का नाम अगर इसराइल हो तो लोग कहे वो देखो मौत का फरिश्ता आ गया, अरे किसी मौत के फरिश्ते का नाम इसराइल नहीं है। और इसी तरीके से एक बात चल पड़ी है कि जन्नत के दारोगों का नाम रिजवान है, कहीं नहीं है लिखा हुआ हदीस कुरान में कि जन्नत के दारोगों का नाम रिजवान है जी। ये लगता है कि अखबार ने जो कहा कुछ जो शिक समझा मेरे शिकवे को तरीजवा समझा, मुझको जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा, लगता है कि यही शेर शायरी में मशहूर हो गया कि जन्नत के दारोगे का नाम रिजवान, इसी हदीस कुरान में लिखा है। लेकिन जहन्नम के दारोगे का नाम मालिक लिखा है, जहन्नम ही कहेंगे या मालिक को ले यकदे अली रब, कह मालिक कहो ना रब को कि फैसला कर दे, हमारी मौत का ही फैसला कर दे, हम मर जाना चाहते हैं, यह अजाब हमसे बर्दाश्त नहीं होता। कहा नहीं नहीं मरने वाले कहो, जीना है तुमको, मरना नहीं है, मौत नहीं आएगी और ना निकाले जाओगे जी। तो अल्लाह ने मुख्तलिफ कामों पर, कितनी बड़ी तादाद है फरिश्तों की, ये तादाद तो सिर्फ अल्लाह ही जाने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बैतुल मामूर जो छठे आसमान पर है सातवें आसमान पर, उस बैतुल मामूर में यौमिया 70,000 फरिश्ते तवाफ करते हैं, जो एक मरतबा दाखिल हुआ क़यामत तक दोबारा उसकी बारी नहीं आएगी। और यह भी सही हदीस है कि क़यामत के दिन जहन्नम लाई जाएगी, बिल्कुल कड़ाह की शक्ल में होगी, बहुत गहरी और बहुत बड़ी, 70,000 लगामें उसमें लगी होगी, हर लगाम पर 70,000 फरिश्ते होंगे, 70,000 लगाम पर 70,000 × 70,000 749 4,90,00,000 सिर्फ जहन्नम को लाने पर, और दूसरे कामों पर फरिश्ते हैं, उसकी तादाद अल्लाह ही जाने। और सब पढ़ वाले हैं, अल्लाह ने सब फरिश्तों को पढ़ वाला बनाया, खाते पीते नहीं है वो, किसी के दो पर, किसी के तीन पर, किसी के चार पर, अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावात वल अर्ज जाइलुल मलाइकति रुसुलन उली अजनहति मसना व सलात व रुबा, और हजरत जिब्रील के 600 पर हैं, जब वो अपने पर को फैलाते हैं तो पूरी कायनात ढक जाती है, आसमान का किनारा ढक जाता है। अब 600 बाजुओं से अगर कोई उड़ता हो पूरी कुव्वत से, तो पलक झपकते हुए वो आसमान पर पहुँचता है, और आसमान 7 आसमान के ऊपर से पलक झपकते हुए जमीन पे होता है। अल्लाह अकबर। तो हम अल्लाह की इन फरिश्तों पर ईमान रखते हैं, अल्लाह की किताबों पर ईमान रखते हैं, सारे नबियों को किताब दी गई, लेकिन कुरान मजीद में, कुरान
तौरात, इंजील, जबूर, सोहफ़ मूसा, सोहफ़ इब्राहिम व मूसा का जिक्र। अब ये सोहफ़ मूसा क्या है, तौरात ही का दूसरा नाम है या तौरात के अलावा सोहफ़ मूसा कुछ और है? तो पांच छह किताब का नाम आया बस, लेकिन तमाम रसूलों पर किताब आई। बल्कि बाद आयतों से समझ में आता है कि नबियों को भी अल्लाह ने किताब दी है, नबियों को भी किताब दी है। तो अब इस तरीके से हमारा इजमाली ईमान तमाम किताबों पर हो जिनके नाम लिए गए हैं और जिनके नहीं, कि जो जो जिस नबी को जिस रसूल को अल्लाह ने किताब दी वो सब अल्लाह का कलाम था। अल्लाह ने कलाम फरमाया अपने ज़माने में, लेकिन आज जो किताबें मौजूद हैं उस पर ईमान लाने के हम पाबंद नहीं है, क्योंकि तौरात में इंजील में तारीफ कर दी गई। लेकिन हमारा तफसीली ईमान कुरान पर है कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने तकल्लुम फरमाया, हर्फ और सौत उसके कलाम में थी, मानी थे। हज़रत जिब्रील ने अल्लाह के कलाम को उसके लफ्ज़ और मानी के साथ सुना और फिर उस कलाम को लेकर के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर उतरा। और इस पर ईमान रखते हैं कि इसमें जितनी बातें हैं, जितनी खबर है उस पर तस्दीक, उसकी तस्दीक करते हैं, उन तमाम खबरों की तस्दीक करते हैं, जितने अहकाम हैं उन पर ईमान लाते हैं और उन पर अमल करना अपने लिए ज़रूरी समझते हैं। ये तमाम चीज़ें हैं किताबुल्लाह पर ईमान लाने का मतलब है। वरोसे रही और अल्लाह के तमाम रसूलों पर ईमान रखते हैं, तमाम रसूलों पर ईमान रखते हैं। कुरान मजीद सिर्फ 25 नबियों का जिक्र है, वो सब रसूल हैं, लेकिन लाखों से ऊपर तादाद है उनकी, 1,25,000 नबी है, 313 या 17 के कई रसूल हैं, सिर्फ 25 नबियों का जिक्र है। तो जिनको नहीं जानते हैं वो सब भी रसूल थे अल्लाह के, और जो है उनको बाई नेम जानते हैं, लेकिन रिसालत हम मानते हैं किनकी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानते हैं। वो सब अपने ज़माने में रसूल बढ़क थे, अल्लाह के चुनिंदा बंदे थे, अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए आए थे, वो सब सच्चे थे, सब हक पर थे। अगर हम किसी एक नबी का भी इनकार कर दें जिनका नाम कुरान में आया है कि हम किसी नबी को, इलियास को नहीं मानते, हम इदरीस को नहीं मानते, तो कसम अल्लाह की हम काफिर हकीकी हो जाएंगे। उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, अभी नमाज में पढ़ी गई है सूरत निसा की, कि जो रसूलों के दरमियान तफरीक करते हैं, कहते हैं बात पर ईमान लाएंगे बात पर नहीं लाएंगे, उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, उनके कुफर में कोई शक नहीं। हमने इदरीस अलैहिस्सलाम का इनकार क्या किया कि हमने अपने नबी का भी इनकार कर दिया। तो रसूल और मोमिनीन तमाम रसूलों पर ईमान लाते हैं और कहते हैं ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुलिही, हम अल्लाह के रसूलों में से किसी रसूल के दरमियान तफरीक नहीं करते, सबकी रिसालत पर ईमान लाते हैं। लेकिन रिसालत पर सब पर ईमान लाने का ये मतलब नहीं है कि हम फजीलत नहीं देते हैं, एक रसूल को दूसरे रसूल पर फजीलत देते हैं। तफरीक न करने का मतलब ये नहीं है कि फजीलत भी न दी जाए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत तमाम अंबिया पर है कि नहीं है? दूसरे नंबर पर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तमाम अंबिया पर है कि नहीं? ये फजीलत का मसला वाज़ेह है बिल्कुल। कुरान ने कहा, तीसरा पारा का आगाज़ ही है, तिल्क अर-रुसुलु फद्दलना बअज़हुम अला बअज़, रसूलों में से हमने बाज़ को बाज़ को फजीलत दी। वलक़द फद्दलना बअज़ नबीय्यीना अला बअज़, हमने नबियों में से बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। लेकिन हाँ, एक मौके पर एक यहूदी और एक अंसारी में झगड़ा हुआ किसी बात पर, तो यहूदी ने कहा कसम उस अल्लाह की जिसने मूसा को तमाम दुनिया पर फजीलत बख्शी, तो संसारी ने मार तमाचा उस यहूदी को, कहा कि मर्दूद, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी मूसा को फजीलत दी, ऐसी बात बोलता है। अब वो यहूदी आया शिकायत लेकर के, आपने कहा देखो इस तरीक़े से एक आदमी के मुकाबले में एक आदमी को फकीयत फजीलत दोगे तो दूसरा जो होगा वो थोड़ा सा गिल्टी फील करेगा कि हमारे नबी को नीचा दिखा रहा है। और फिर हज़रत मूसा की फजीलत आपने बताई कि मूसा बहुत बड़े नबी थे, क़यामत के दिन जब लोग बेहोश होंगे मैं भी बेहोश होऊंगा, जब मैं होश में आऊँगा तो देखूँगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अर्श का पाया पकड़े हुए, मालूम नहीं वो बेहोश हुए कि नहीं हुए, या हुए तो हमसे पहले होश में आए। अरे मुझको ये तक ना हो कहो कि मैं यूनुस बिन मत्ता से बेहतर हूँ, वो जिनको मछली ने निगल लिया था, जिनकी कुरान ने सरजनिश की है, कहा है नबी को कि वला तकुन का साहिब रूह, मछली वाले की तरह मत हो जाइएगा, जल्दी मत बचाइएगा कि कौम को छोड़ के भाग जाइएगा। तकलीफ़ होती है तो होती रहे, बर्दाश्त कीजिए, दीन की तबलीग इशाद करते रहिए, ये तक नहीं कहो। तो अगर एक के मुकाबले में एक कंपेरिजन करते हो तो जो मफजूल है जिसको कमतर दिखा रहे हो उसकी तौहीन हो रही है। आम तरीक़े से कहो ना कि हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया से अफजल, हज़रत उसके बाद दूसरे नंबर पर इब्राहिम तमाम नबियों से अफजल, उसके बाद तीसरे नंबर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तमाम नबियों से अफजल, उसके बाद हज़रत ईसा हैं या हज़रत नूह हैं, उसके बाद ईसा, ये पांच पैगंबर जलील क़द्र उलुल अज़्म हैं। तो बहरहाल वक़ालू, और हम सब ये कहते हैं
रसूल और मोमिनीन समेना वा ताला, ए अल्लाह हमने सुना और हम तेरी इताअत में लग गए। गुफरान का रब्बना, अगर तेरी इताअत में हमसे कोई कोताही होती है, और ज़रूर होती है कि हम इंसान हैं खताओं के पुतले, तो हमको माफ़ कर दे। रब्बना, ए हमारे रब, क्या आजिज़ी है। वह इलैकल मसीर, तेरी ही तरफ हम पलटने वाले हैं, हमारा मुआवजा मत कीजिएगा, हमें माफ़ कर दीजिएगा। आगे देखिए अल्लाह फरमाता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी नफ्स को उसकी ताकत से ज़्यादा मुकल्लफ पाबंद नहीं करता। हमने बताया था कि जब सहाबा ने अपनी उलझन का जिक्र किया तो अल्लाह ने इस आयत को उतार दिया और ये कहा कि तुम्हारे दिल के खटके पर और वसवसे पर तुम्हारा मुआवजा नहीं करेंगे। अल्लाह ने दीन को आसान फरमाया है, वमा जअला अलैकुम फिद दीन मिन हरज, दीन में कहीं अल्लाह ने कोई तंगी नहीं रखी। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा, अल्लाह आसानी चाहता है अपने दीन के जरिए, सख्ती नहीं करना चाहता। नबी साहब ने फरमाया वो इस बिल हनीफियत समा, मैं तौहीद का आसान दिन लेकर के या देकर भेजा गया हूँ। तौहीद का दीन है और आसान दीन है हमारा। लहा मा कसबत वालीहा मक्तसबत, हर नफ्स को उसकी नेकी का भी सवाब मिलेगा और गलती की है तो उस गलती का भी अजाब उसी को झेलना पड़ेगा। यहाँ कसबत है और इक्तसबत है, नेकी कमाना बहुत आसान है, सिर्फ नेकी का इरादा अगर कर लो और नहीं कर पाओ तो नेकी मिलती है, लेकिन गुनाह के लिए करना पड़ेगा तब जा करके गुनाह लिखा जाता है। अब हम दुआ कर रहे हैं, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, ए हमारे रब हमारा मुआखज़ा न कीजिए, हमारा मुआखज़ा मत कीजिएगा अगर हम भूल चूक हमसे भूल चूक हो जाए या गलती हो जाए। ये भूल चूक क्या होता है, कुछ करने का ख्याल था, पहले से याद था कि ये करेंगे, लेकिन ठीक जब करने का वक्त आया तो दिमाग से दिल से वो बात निकल गई, इसको कहते हैं भूल। और गलती क्या होती है, नहीं जानते थे कि ये काम गुनाह का काम है, जाहिल थे, हमको इल्म नहीं था, और ना वाकफियत में नादानी में वो काम हो गया, कहते गलती हुई, जहालत की बुनियाद पर हुई। तो ये जो हमने दुआ की कि अल्लाह हमारी खता और निसियान पर माफ़ कर दे हमको, तो अल्लाह ने क्या जवाब दिया, कुछ जवाब दिया कुरान मजीद में है सूरह अहज़ाब आयत नंबर 5 में कि वलैसा अलैकुम जुनाहुन फीमा अख्तातुम बिह, तुम अगर गलती से कोई काम कर लोगे तो तुम्हारी पकड़ नहीं करेगी। अल्लाह अकबर, तो देखिए कुरान की एक आयत दूसरी आयत की तफसीर करती है। भूल चूक हो जाए, भूल से कोई काम हो जाए, गलती हो जाए या कुछ काम न कर सको तो माफ़ कर देंगे। सूरह अनाम आयत नंबर 68 में गालिबन अल्लाह ताला कहता है, वइम्मा युनसियन्नका शैतानो फला तक़उद बाद ज़िक्रा मअल क़ौमि ज़ालिमीन, जो लोग दीन का मजाक उड़ाते हैं उनके साथ तो बैठ ना बैठो, लेकिन अगर गलती से भूल से अगर बैठ गए तो जैसे ही याद आ जाए ऐसे जालिमों की मजलिस से उठ जा। इसका मतलब यह हुआ कि याद आने के बाद अगर बैठते हो जो दीन का मजाक उड़ा रहे हैं तो गुनहगार हो गए, सख्त बड़े सख्त मुजरिम हो गए, लेकिन भूल से बैठे हुए थे तो अल्लाह ताला मुआखज़ा नहीं करेगा। और मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत पढ़ते जा रहे हैं और रब्बुल आलमीन कहता है नाम नाम नाम, हाँ ठीक है, आपने जो दुआ की हमने उसको कबूल किया, आपने जो दुआ की हमने उसको कबूल किया। इब्ने माजा में कद फालत, आपने कहा कि अल्लाह हमारा मुआखज़ा मत कीजिएगा, हमको हमारी ताकत से ज़्यादा आजमाइएगा नहीं, हमारी गलतियों को माफ़ कर दीजिए, हमारे भूल को माफ़ कर दीजिए। अल्लाह ने कहा कद फालत, मैंने किया ऐसा, मैंने आपकी बात मानी। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलते हुआ लिल्लज़ीन मिन क़ब्लिना, ए रब हमारे ऊपर कानून का शरीयत के अहकाम का इतना बड़ा बोझ न डाल दे कि जिसको हम उठा न सकें, जो हमसे पहले लोगों पर उठाया डाला गया था। यहूदियों के यहाँ कत्ल की सज़ा कत्ल थी, कत्ल की सज़ा, जिन्होंने बछड़ा परस्तिश की और तौबा के लिए जब बात आई तो अल्लाह ताला ने तजवीज़ किया कि सब एक दूसरे को मारो, जितना बछड़ा बांधे पूजने वाले हो, तमाम ने एक दूसरे का कत्ल किया। कातिल की सज़ा यहूदियों के यहाँ कत्ल है और ईसाइयों के यहाँ उनके मजहब में कातिल की सज़ा माफ़ी करना, कुछ पैसा दे दे तो ले लो वरना कत्ल नहीं होगा। अब आप सोचिए कितनी बड़ी जिल्लत है कि एक आदमी हमारे बाप का कातिल है और ईसाई मजहब में उसको कत्ल नहीं किया जा सकता है कानूनी तौर पर। नतीजा ये है कि वो कातिल हमारे सामने से गुजर रहा है, दलदला रहा है और हम देख देख करके कुर रहे हैं, अब मेरा खून खौल रहा है कि मेरे बाप का कातिल जा रहा है। लेकिन इस्लाम के अंदर अगर तुम चाहते हो कत्ल का बदला कत्ल, तो कत्ल मिलेगा, किसास मिलेगा। तुम चाहते हो कि कीमत मिले दियत, तो दियत मिलेगी। और अगर तुम चाहो माफ़ कर देना
तो खुश दिली से माफ़ कर सकते हो। यह है इसरा। उनके यहाँ इबादत खाने में ही इबादत होती थी, बाहर नहीं कर सकते थे। ये सख्ती हुई। कपड़े पर अगर नापाकी लग जाती थी यहूदियों के यहाँ, कपड़ा काट देने से पाक होता था, धोने से पाक नहीं होता। आपके यहाँ देख लीजिए, सिर्फ धो दीजिए पाक हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने कितना आसान दिन दिया है आपको। तो कहा अल्लाह ऐसा बोझ मत देना जो हमसे पहले वाले को भेजा। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताकत लना बिह, ऐसा कोई कानून ना दे और ऐसी कोई बीमारी ना दे, मुकद्दर का कोई ऐसा फैसला ना हो, कोई ऐसी बला और मुसीबत हमको ना लड़कर जिसको हम बर्दाश्त करने के अहल ना हो, काबिल ना हो। वाफ अन्ना वक्फिर लना वरहमना, इतनी लोग बड़ा खूबसूरत, माफ़ कर दे, मगफिरत कर दे और हम पर रहम फरमा। माफ़ कर दे का मतलब जो गुनाह हमसे हुआ है नहीं, जो काम तेरा वाजिब हम नहीं कर सके हैं। देखिए इंसान की दो हालत होती है, एक ज़माना वो होता है जो गुजर चुका है, हमारा एक ज़माना जो आज तक था गुजर चुका, एक आने वाला है। तो इस गुजरे हुए ज़माने में अगर हमने किसी वाजिब को तर्क किया है तो हम अल्लाह से कहते हैं वाफ़ अन्ना, हमको माफ़ कर दे। गुनाह कुछ किया है तो वग़फ़िर लना, उसको छुपा दे और माफ़ कर दे, दरगुजर कर दे। तो इसका ताल्लुक वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना का ताल्लुक माजी से, वाजिब छोड़ा तो माफ़ कर दे, गुनाह किया तो मग़फ़िरत कर दे। और आगे है वरहमना, मुस्तकबिल के लिए दुआ कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में मुस्तकबिल में हम पर रहम कीजिएगा ताकि आपके रहम से हम किसी वाजिब को न छोड़ें और अब आइंदा कोई गुनाह न करें। अल्लाह हू अकबर, कितनी जामियत है इस दुआ के अंदर कि अब तक अगर कोई वाजिब छोड़ा है तो माफ़ कर दे, कोई गुनाह किया है तो बख्श दे और आइंदा हम पर रहम फरमा कि हम तेरे किसी वाजिब को तर्क न करें और तेरे किसी गुनाह का इंतकाम न करें। अंत मौलाना, तू हमारा कारसाज है, हमारे तमाम उमूर का जिम्मेदार है। फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, तो ए रब हमारे हमारी मदद काफिर कौमों के खिलाफ कीजिए, हुज्जत और बयान के जरिए भी और सैफ व सनान और ताकत के जरिए भी। अल्लाह ताला मुसलमानों को वो अज़मत दे, वो कुव्वत दे कि कुफ्र की ताकत टूटे और इस्लाम की ताकत का गलबा हो। आमीन या रब्बल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।